तो ये दोनों जो कीबोर्ड देख रहे हैं आप, ये दोनों क्रियो का कीबोर्ड है। ये ब्राउन स्विच वाला है और ये रेड स्विच वाला। मैंने दोनों डिफरेंट कलर भी लिए हैं, इसलिए मैं एक्चुअली मैं आपको सच बताता हूँ। कंपनी आपको कीबोर्ड प्रोवाइड करती है, कम बजट पे आपको दिखाता है कि आपको मैकेनिकल कीबोर्ड मिलता है, आपको सॉफ्टवेयर सपोर्ट मिलता है, पर एक्चुअल में जो आपको चाहिए होता है वो साउंड होता है, वो फीडबैक मिलता है। एक ब्लू स्विच में, एक रेड स्विच में एक फीडबैक होता है, जो कि रेड स्विच में ना ही मिले पर ब्राउन स्विच में मिलना ज़रूरी है। इसीलिए मैं ये दोनों ख़रीद लिया, ये रेड स्विच वाला, ये ब्राउन स्विच वाला। मैं आज आपको इसका साउंड टेस्ट करके दिखाऊंगा कि एक्चुअल में क्या अच्छा है और क्या बुरा। बाय द वे, रेड स्विच पहले से आपको पता होगा, रेड स्विच बहुत ज़्यादा साइलेंट मिलता है, तो रेड स्विच की बात नहीं करते। और ये वाला जो कीबोर्ड आप देख रहे हैं, ये है मेरा दूसरा तीसरा कीबोर्ड, जो कि ब्लू स्विच वाला आता है और जो कि बहुत ज़्यादा नॉइज़ी है, बहुत ज़्यादा नॉइज़ी है। तो मैं आज आपको इसका साउंड सुना के दिखाऊंगा कैसा है। सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ अपने इस ब्राउन स्विच से, क्योंकि वही मेरा कनेक्टेड है। मैं अपना माइक को वहीं पे लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। तो अभी जो आवाज़ आपने सुना वो ब्राउन स्विच कीबोर्ड का था, जो कि शायद आपको लग रहा होगा कि ठीक है, पर मैं आपको सच दिखाता हूँ। हर कोई ऐसे ही टाइप करके दिखा रहा है। प्रॉब्लम ये है कि जब आप इसे खरीदते हो तब आपको मुश्किलें दिखता है। कैसे, देखिए। मैंने कितने बार ए प्रेस कर दिया है, प्रेस का कोई साउंड है ही नहीं। पर ये ब्राउन स्विच है, कोई साउंड नहीं है। अभी मैं आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ अपना रेड स्विच। ये मेरा रेड स्विच वाला कीबोर्ड है। अभी मैं आपको इसे दिखाता हूँ। तो देखा, रेड स्विच का जो साउंड है वो शायद आपको ब्राउन स्विच से भी ज़्यादा लग रहा होगा। यही दिक्कत है, मुझे भी यही लग रहा है। उसका कुछ भी फीडबैक नहीं है। और रेड बैक, अगर रेड स्विच की मैं दिखाऊँ कि इसका टैक्टाइल फीडबैक है या नहीं, तो ऐसे देख लीजिए। देखा, कुछ भी नहीं है। जब मैं इसको ऐसे दबा रहा हूँ तब साउंड आ रहा है, पर जब मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ तब कुछ भी साइलेंट, मतलब सब साइलेंट है एकदम, कुछ भी साउंड ही नहीं आ रहा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ एक्चुअल प्रीमियम ब्लू स्विच क्या होता है, जो कि इस कंपनी का नहीं है। इस कंपनी का मुझे कोई भी स्विच अच्छा नहीं लगा, सच बोल रहा हूँ। अब ये आता है मेरा एक अलग कीबोर्ड, जो कि प्रीमियम स्विच के साथ आता है। मैं इसका कंपनी मेंशन नहीं करूँगा, बस समझ लीजिए कि ये प्रीमियम है बहुत ज़्यादा।
अभी इसका साउंड सुनिए। देखिए इसका साउंड देखा आपने कितना तेज़ है, कितना लाउड है। अब आप बोलेंगे कि हाँ ये तो ब्लू स्विच है, एक्चुअल में नहीं, ये प्रीमियम स्विच है जो कि टैक्टाइल फीडबैक के साथ आता है। वो नहीं है टैक्टाइल फीडबैक, पर वेबसाइट पर दिखा रहा है कि ये टैक्टाइल फीडबैक के साथ ही आता है, वो नहीं है। ये एक बहुत बड़ा मेजर इशू है जो कि मैंने ही बोला है, शायद बाकी किसी और ने नहीं बोला होगा, क्योंकि मुझे एक्सपीरियंस है बहुत सारे कीबोर्ड के साथ काम करते हुए। मैं इस कीबोर्ड को अपने दूसरे पीसी के लिए यूज़ करने वाला हूँ, और रेड स्विच वाला जो है उसका देखते हैं क्या करते हैं। पर मैं सच बोलूँगा, अगर आपको टाइपिंग के लिए चाहिए मत लीजिए। अगर आपको टाइपिंग के लिए जो फीडबैक मिलता है वो चाहिए मत लीजिए। कोई दूसरे कीबोर्ड पे चाहिए, ब्लू स्विच लीजिए, ब्राउन स्विच लीजिए, जो भी लीजिए, दूसरे कीबोर्ड पे चाहिए, इस पे मत आइएगा। मुझे इसका फीडबैक बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। उसके हिसाब से मुझे इस वाले कीबोर्ड का जो फीडबैक है ये मुझे बहुत इसका, मेरे प्रीमियम स्विच का बहुत ही अच्छा है। किसी भी यूट्यूब वीडियो पे ये मेंशन नहीं है इस वीडियो के बारे में, या इस कीबोर्ड के प्रॉपरली जो है। अभी आप बोलेंगे कि इसका तो मैंने टच वाला तो नहीं किया, वो दिखाइए। हाँ तो दिखा दो। इसको सॉफ्ट प्रेस करने पे भी एक टिक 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 आवाज़ आता है, जो कि ब्राउन स्विच पे भी आता है, रेड स्विच पे भी आता है। थोड़ा सा साइलेंट होता है पर वो उस पर भी आता है, पर क्रियो के कोई भी कीबोर्ड पे आपको आवाज़ नहीं मिलेगा। ये दिक्कत है, पर कहीं पे भी ये मेंशन नहीं है। ये साइलेंट नहीं है, लाउड दिखाते हैं पर ये साइलेंट है एक्चुअल में।